राम सारे भाइयों को, मेरा नाम सिकंदर है और मैं जयपुर के ब्लॉग डालता हूँ। और ये हमारा छोटा सा क्लब है और मेरी आईडी है जयपुर ब्लॉग 001 के नाम से है। और मैं जयपुर के ब्लॉग डालता हूँ। अभी चल रही है जयपुर में बारिश, वो भी 36 घंटे से 48 घंटे का टाइम है बारिश का, और हमारा काम भी नहीं चल रहा है इस वजह से। तो भाई जैसे देख सकते हो बहुत तेज़ बारिश पड़ रही है जयपुर में इस समय। और ये सीधा WTP मॉल है आपका, और इसके पीछे ये मैं जहाँ काम करता हूँ ये GT मॉल है भाई। जैसे कि देख सकते हो वो सामने है राजस्थान हॉस्पिटल आपका, वहाँ पे जो दिख रहा है। और भाई जैसे कि देख सकते हो बारिश का बहुत गहरा प्रभाव है जयपुर पे। देना चाहूँगा, अगर आपको जयपुर का मज़ा लेना है और जयपुर की अच्छी अच्छी चीज़ देखनी है तो मुझे सब्सक्राइब करें एंड लाइक एंड फॉलो करें जाके मेरा यूट्यूब चैनल पर। बस मैंने आपको यूट्यूब चैनल का नाम वीडियो में बता दिया।